हिचकी आए तो सब बोलते हैं कोई याद कर रहा है, लेकिन असली रीजन पता है? हिचकी तब आती है जब डायफ्राम नाम की सांस लेने वाली मांसपेशी अचानक सिकुड़ जाती है। इसके कारण फेफड़ों में हवा खिंचती है और वोकल कॉर्ड झटके से बंद हो जाते हैं, जिससे हिक जैसी आवाज आती है। सबसे लंबी हिचकी का रिकॉर्ड एक इंसान को 68 साल तक आती रही थी। इमेजिन करो, 68 साल तक हिक हिक हिक। तो दोस्तों, हिचकी का मतलब हमेशा कोई याद कर रहा है ऐसा नहीं होता।